हाय फ्रेंड्स, हेडफोन तो हम सभी के पास होता है, लेकिन प्रॉब्लम होता है ये हेडफोन कुछ दिन चलता है, उसके बाद खराब हो जाएगा जो हम उनको फेंक देते हैं। जनरली हेडफोन अगर जैक से खराब होता है या स्पीकर से खराब होता है या कनेक्टर से खराब होता है, किसी भी कंडीशन में इसको रिपेयर किया जा सकता है। तो आज हम दिखाएंगे आपका ये जो बॉट का हेडफोन है, तो वो जैक से खराब हो गया है, उसको रिपेयर करके हम दिखाएंगे आपको। मैं पहले भी हेडफोन के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे क्या होता है।